In the last session, what we did, we have created one Jandex website. Initially, we have installed and configured the hypervisor. Then we have connected that hypervisor and other core components to our site, right? And all those operations we have performed in our delivery controller itself. So if I open the studio, you will get a blank site that we have just created. No machine catalog created so far. So in this session, what we have to do, we have to create a virtual machine first on hypervisor, then we will install the VDI client in that virtual machine to make it master image, right? So here it is completely blank machine catalog. Why? Because so far we do not have any master image to publish, right? So first, what we have to do, first we have to create a master image, then we have to install a virtual delivery agent in that machine. So if I talk about the virtual delivery agent, so basically virtual delivery agent, it is a client application which is responsible to make communication between delivery controller to a physical or virtual machine. This is just an application, okay? So to install any application, what is required? An operating system will be required. So for the same, what we have to do? We have to deploy our operating system in our hypervisor, right? So here is my hypervisor. Although I have created multiple machines here, but it is very, very simple to create a virtual machine in Citrix hypervisor. What you have to do, you have to just click on new virtual machine from there, or you can click from here. Now, what you have to do, you have to select operating system, right? So here, we are going to select server 2019. And just name it as win2k19-, let's make it golden image, okay? It is just a name I am given to. It is spelling mistake, golden, okay? Yes. Golden image. Now, mount that ISO media. Here it is. Simply now. It is a simple installation. How we install any operating system. So, it will utilize 32 GB of storage. What we have given to local storage of hypervisor. That is fine. Click on next. Again, next. And here is a summary. We have given 2 GB of memory to this machine and 32 GB of storage to this machine, okay? Simply create now. So you can see here, it is creating a machine. What is that? There were no server available to start. Okay. I think storage is not enough for me right now. Okay, so what I can do? Let's try to power on one more time. Okay. Okay, my storage was not connected. Why? Because I usually used to frequently plugged and unplugged my machine.
So here it is installing the operating system. So to install, okay, so just suppose this is your virtual machine and you want to see the window, like what is going on. So you have to click on console, right? In console, you will see what is going on here. In general tab, you will see properties of this machine, the boot options, what you have selected, CPU. Into the memory tab, you will get the memory details. Into the storage, you will get the storage performance, you will get the CPU and other hardware utilization. And snapshot, we have not created any snapshot so far from this machine. And from the search menu, you can search the machines. If you are having multiple machines, you can search. So I am having multiple machines, but although all those machines are in power off state. So go back to console. So this is very, very simple installation. Actually, only GUI is changed, but what we are doing, we are installing an operating system. That's it. It could be Windows 10, it could be Windows 7, Windows Server, Windows 8, 9, 10, whatever the editions are available. Simply click on next, install now. Select the second option with GUI, desktop experience. I accept, next, install, and next. Now it will take a while to install our operating system. In between, if you guys have any questions, you can ask why, because it may take up to 10 minutes for yes, installing. Mahesh. So Mahesh, I was asking that only, like static IP and all. Look, just suppose this is my physical machine, right? And yes. I have opened my network adapter here. So what IP I have given here, you can see 10.1 to my physical router. Yes. Okay, so yes, it's totally up to us which IP range we want to select. It could be type A IP, type B IP, type C IP, right? So generally we guys are using type C IP for I'm not getting that word why we are using. Okay, so type C IP, actually those IP are the reserve IP from our vendors, like 192.168.x.x. okay, and we can use type A IP, like 10.0.0.1 or 10.0.0.2 for private kind of IP. So it's totally up to you which IP do you want to configure for your network. So what happened here, like the virtual machine which I have created, I was trying to give the static IP over there, but it is there is no internet access and I am not able to ping that server. Which server you are trying to ping? I have created once I have created one virtual machine. तो मैंने वहां पे एक अब स्टैटिक आईपी मतलब दी हुई है. अब वो स्टैटिक आईपी मैं क्या लोकल सिस्टम का दूं या फिर उसका ही दूं वहां पे ही? और ये स्टैटिक आईपी आप, अच्छा आप ये कहते हो राउटर से लेने के लिए, मतलब राउटर से जो भी आईपी आ रही है तो वो आप आईपी कॉन्फ़िग पे देख के कर सकते हो ना? हाँ, कर सकते हैं ना, जो डिफॉल्ट तो वही आईपी आ वाली रहा है. लुक, हाँ अगर आईपी क्लासिफिकेशन में मींस अगर बहुत ज्यादा डीप मैं में अपनी नहीं स्क्रीन शेयर पता है. करूँ क्या? हाँ, कर दो स्क्रीन शेयर. डिसेबल्ड है स्क्रीन शेयरिंग ऑप्शन. ठीक है, आप भी करो. स्टिल नॉट एबल टू डू दैट. आपको एक्सेस देना पड़ेगा मेरे को. एक्सेस है, अभी ट्राई करो दोबारा, होना चाहिए. नहीं, यू कैन नॉट स्टार्ट स्क्रीन शेयर व्हाइल द अदर पार्टी आप अटेंड. अपना स्क्रीन, आप अपना आप स्क्रीन अपना शेयर बंद स्क्रीन, करने को. हाँ अच्छा, मुझे बंद करना पड़ेगा. ठीक है, अभी करो. हाँ जी.
पता ना इफ यू कैन सी माई स्क्रीन। मैंने ये दिया हुआ है आईपी। ठीक है, डीएनएस ठीक है, ओके करो इसको, इसको भी ओके करो। एंड फिजिकल मशीन के नेटवर्क एडाप्टर पर जाओ, वहां पर क्या आईपी आ रहा है, फिजिकल मशीन के ठीक नेटवर्क एडाप्टर पर जाओ, इसको मिनिमाइज करो, वीएमवेयर वर्कस्टेशन को। okay. मेरे ख्याल से मैंने आपको डायरेक्टली ये वाली स्क्रीन शेयर की है, तो पता नहीं आपको, आप लोकल सिस्टम की बात कर रहे हो। मुझे पूरा डेस्कटॉप शेयर करो ना, सिंगल स्क्रीन शेयर करने में क्या दिक्कत है। ओके okay. आपको दिख रहा है मेरा पूरा स्क्रीन? इसको मिनिमाइज करो वीएमवेयर को, और लोकल नेटवर्क एडाप्टर पर जाओ, वहां पे क्या दिखा रहा है। नॉट दिस वन, वीएम नेट वन पे राइट क्लिक करो, आईपी चेक करो क्या है स्टेटस। अरे वहां से नहीं, स्टेटस पर ही क्लिक कर लो। डिटेल्स, टू टू 5.1, वीएम नेट 8 पर जाओ, उसका आईपी देखो, कौन सा नेटवर्क अडाप्टर तुमने यूज किया। ठीक है, मींस 126.1, ये सीरीज यहाँ से मिल रहा है उसको। ठीक है, तो अभी इसमें अभी क्या प्रॉब्लम है मुझे ये बताओ। अभी जैसे अगर मैं यहाँ लोकल सिस्टम से अगर उसको पिंग करूँ तो वो पिंग नहीं हो रहा। नहीं होगा ना वो पिंग, क्यों होगा, क्योंकि वहां उस मशीन का फायरवॉल ऑन होगा ना अभी, जो वेटिंग में पॉइंट, ओके तो वो पिंग नहीं हो रहा है। वो पिंग करना जरूरी नहीं है फिलहाल लोकल मशीन अच्छा। पे। और अच्छा दूसरी चीज ये, जैसे नो इंटरनेट एक्सेस आ रहा है अभी ये, और मैंने क्या कहते हैं लोकल सर्वर पे जाके इसका आई कॉन्फ़िगरेशन भी ऑफ करके क्या कहते हैं यहाँ नेट चलाने की कोशिश की, तब भी नहीं हो रहा अभी ये, तो ये कैसे होगा सही? ऊपर इस पे क्लिक करो, एडिट पे जा करके विंडो सर्वर 2019 पर राइट क्लिक करो, एक सेकंड, वर्चुअल कहाँ कह रहे हो आप? वर्चुअल मशीन पर राइट क्लिक करो। सेटिंग्स पे जाओ, नेटवर्क पे जाओ, नेट ओनली ठीक है, होस्ट ओनली ये भी ठीक है। एक बार नेटवर्क एडाप्टर जो तुम्हारा है ना उसको अनेबल करके डिसेबल कर दो, नेट आना चाहिए। मैंने किया है वो भी करके देखा, वो नहीं आया। तो तुमने कुछ तो भी गड़बड़ किया, तुम्हारे लोकल होस्ट में इंटरनेट कौन से आईपी से चल रहा है। सेकंड से चल रहा होगा ये।
इसको क्लोज करो एक बार। आई थिंक इस पर ही बता रहा है नो इंटरनेट एक्सेस, देखो। ओके, IPv6 पे बता रहा है वो, ठीक है। अब वापस से जाओ वर्चुअल मशीन में, VMware के टूल्स इंस्टॉल कर लो, आ जाएगा इंटरनेट। राइट क्लिक करो सर्वर 2019 ये जो पे, ओके नीचे इंस्टॉल VMware टूल्स, इसको इंस्टॉल करके रिस्टार्ट कर लेना मशीन। उसके बाद अभी जितने भी वीडियोस मैंने बनाए हैं ना, डोमेन कंट्रोलर वगैरह सब प्रमोट करो। इंटरनेट एक्सेस हमारी प्राइमरी रिक्वायरमेंट नहीं है, वो नहीं भी आता है तो उसको हम ट्रबल शूट कर लेंगे, ठीक है। कुछ DNS वगैरह का इशू चलेगा, होगा। ठीक है, ओके। सर मुझे वो पावर शेल स्क्रिप्ट दे देना जो कल मैंने आपसे मांगी थी। अरे हाँ यार, मैं देता हूँ। और एक चीज और पूछनी थी मेरे को आपसे। सर एडीसी पे भी अपन ट्रेनिंग करते हैं क्या? हाँ, ADC वो नेट स्केलर, वो सेपरेटेड टॉपिक है। ADC BPX करना है या फिर कौन सा करना है तुम्हें? सर बीपीएक्स ही इंस्टॉल है मेरे यहाँ पे, अच्छा, मशीन BPX। बीपीएक्स ही है। तो उसपे अपन पहले जब ये क्लोज कर लेते हैं, देन उसके बाद अपन सेपरेटली उस पे एडीसी पे भी करना है सर मेरे। हाँ ठीक है, ADC का वो अलग ही सब्जेक्ट है। उस पे ADC पे सर्टिफिकेशन भी करना है या फिर सिर्फ यही करना है ट्रेनिंग? सर मैं मतलब इस अभी जो अपन करेंटली अभी कर रहे हैं वर्चुअल डेस्कटॉप और वर्चुअल एप्स, इस पे और एडीसी दोनों पे मैं सर्टिफिकेशन के हिसाब से प्लान कर रहा हूँ। बहुत अच्छा कर रहे हैं, क्योंकि सर्टिफिकेशन बहुत हेल्प करेगा। तो अभी तुमको सिटिक्स का भी सर्टिफिकेशन नहीं किया है क्या तुमने? नहीं सर अभी तो सिर्फ पढ़ा ही पढ़ा है, सर्टिफिकेशन करना है। कर लो, लकी हो। अगर सिट्रिक्स सिंगल हैंडेडली हैंडल करने को मिला है विदाउट सर्टिफिकेशन, तो सबसे पहला काम है तुम्हें सर्टिफिकेशन करना, ठीक है। जी और जी अगर सर उसमें कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मेरे पास कॉर्पोरेट वाउचर्स पड़े हुए हैं सिट्रिक्स के, जिनके थ्रू जी तुम्हें मैं 50% तक सिट्रिक्स की फीस में डिस्काउंट दिलवा सकता हूँ, राइट? उतना कर सकता हूँ बिल्कुल सर तुम्हारे लिए। बिल्कुल सर उसका कॉस्ट समवेयर अराउंड, आई थिंक लास्ट जो कॉस्ट मैंने देखा था, आई थिंक $200 है, राइट? सिटिक्स का, या जी 2-4 डॉलर ऊपर नीचे होगा। जी तो उस पे $200 पे मैं तुम्हें एक वाउचर या कूपन कोड दे दूंगा, वो यूज कर लेना, तो तुम्हें 50% फीस में डिस्काउंट मिल जाएगा और 2 अटेम्प्ट मिल जाएंगे क्रैक करने के लिए। ठीक है सर, ठीक सर। लेकिन ये प्रायोरिटी पे कर ही लेना सर्टिफिकेशन, क्योंकि नहीं इंटरव्यू, बिल्कुल करना ही है सर, करना ही है। क्योंकि CCA5 क्रैक करना बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। ओके, बिल्कुल आई सर। थिंक हमारा सीसीए फाइव ओएस इज रिलेटेड टू नेट स्केलर, ना ना। ये अपना जो भी अपन पढ़ रहे हैं ना वर्चुअल एप्स अच्छा, एंड ओके, डेस्कटॉप, सिटिक यही सर्टिफाइड है। ओके एसोसिएट और एडमिनिस्ट्रेटर। ओके ओके ओके, सो आर ओएस हैज बीन डिप्लॉयड, सो दैट इज ओनली रीजन वाई आई एम यूजिंग Type 1 हाइपरवाइजर। वाई? बिकॉज इंस्टॉलेशन इज क्वाइट फास्ट। अगर मैं सेम काम Type 2 हाइपरवाइजर पर करता तो ये आधा घंटा लग जाता मेरे OS को डिप्लॉय होने में। मेरा सिस्टम तो स्लो हो ही गया है। उसका अगर तुम मेमोरी इंक्रीज कर सकते हो तो कर लो, तो बेटर रहेगा फ्यूचर के लिए, क्योंकि 8 GB RAM, मैंने 8, हाँ तो उसका कितना कर दूँ, 16 करूँ क्या? अच्छा नहीं, एटलीस्ट 32 अगर उसमें पॉसिबिलिटी है थर्टी हार्डवेयर टू अपग्रेड की, क्योंकि फ्यूचर में अगर VMware हाइपरवाइजर ये सब भी करते हो तो तो इट्स ऑलवेज डीडी टू मतलब हैव। डीसी का इतना ज्यादा मेमोरी देंगे और डीडीसी का? DDC का एटलीस्ट 6 GB मैंने बताया था ना, तो अगर सिक्स अच्छा जीबी उसमें दे नहीं, दोगे तो तुम्हारे पास कुछ बचेगा ही नहीं उसमें। अच्छा क्योंकि बाकी सारे सर्वर तो हम सिर्फ मतलब ये सर्वर कह रहे हैं स्टूडियो और ये सब सब कुछ डीडीसी पे ही इंस्टॉल करेंगे ना। अच्छा इसको यहाँ अलाउ कर देने पे क्या होगा?
कुछ नहीं होगा, मैं रिमोट ले पाऊंगा रिमोट एक बार, डेस्कटॉप? अच्छा, बस उसके लिए। क्योंकि ये जो डेस्कटॉप होता है ना, ये मुझे अच्छा नहीं लगता है, इस पे काम करना बड़ा छोटा छोटा दिखता है इसमें, तो मैं इसका रिमोट ले लूंगा तो स्क्रीन मुझे, तो मैं क्विकली इसको क्या करता हूँ, डोमेन में डालता हूँ सबसे पहले इन 2K19-Golden, एंड इसको उठा के हम डोमेन में डालते हैं विच इज टेकम टेक। सो विन 2K19 गोल्डन, सो आई हैव टू टेक अ रिमोट ऑफ दिस मशीन नाउ। क्विन 2K9 10.55 फॉर दैट गोल्डन मशीन। ओके, सो सो आई हैव जस्ट टेकन रिमोट RDP ऑफ दिस मशीन। ओके हियर, एंड नाउ सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि मास्टर इमेज या गोल्डन गोल्डन इमेज एक्चुअल में होता क्या है। लाइक कहाँ गया, 1 सेकंड। ओके, सो वी हैव टू कॉन्फिगर दिस मशीन एज अ गोल्डन इमेज। जस्ट सपोज वी आर कॉन्फिगरिंग दिस गोल्डन इमेज फॉर HR टीम और फॉर IT टीम और फॉर फिनेंस टीम, राइट? सो एक्चुअल में होता क्या है कि अगर आपकी फाइनेंस टीम है, HR टीम है या IT टीम है, हर एक टीम को सारे सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशंस की जरूरत नहीं होती है। लाइक फॉर IT टीम रिमोट टूल चाहिए होंगे या अदर कोई ट्रबल शूटिंग टूल चाहिए होगा। HR या फाइनेंस टीम की अगर हम बात करें तो उनको कुछ पेरोल से रिलेटेड कोई सॉफ्टवेयर चाहिए होगा, लाइक ओरेकल और ERP, या फिर कोई और अटेंडेंस रिलेटेड या फाइनेंस रिलेटेड सॉफ्टवेयर चाहिए होगा, ठीक है? अगर हम हमारे कॉल सेंटर वाले बंदों की बात करें तो उनको पर्टिकुलर मशीन में कुछ स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर ही चाहिए, लाइक कॉलिंग सॉफ्टवेयर लाइक 8x8 या फिर जैबर या फिर कोई और जो भी वो लोग कॉलिंग के लिए यूज करते हैं, ठीक है? सो इन अ सेम वे जब हम गोल्डन इमेज कन्फिगर करते हैं, तो सपोज करो हमने इस गोल्डन इमेज को IT टीम के लिए कन्फिगर किया, तो IT टीम के लिए जितने भी सॉफ्टवेयर रिक्वायर्ड हैं वो सारे के सारे सॉफ्टवेयर हम इस मशीन में सब पहले इंस्टॉल कर देंगे। ओके, एंड बाद में क्या होगा, अगर सपोज करो हमारी IT टीम में 10 न्यू ज्वाइनर्स हैं या फिर 10 नए क्लाइंट आते हैं, तो एक सिंगल गोल्डन इमेज से हम सिंगल क्लिक में 10, 20 या 50 वर्चुअल मशीन्स क्रिएट करके दे सकते हैं एट अ टाइम, विद इन अ मिनट्स और विद इन अ 5 to 10 मिनट्स, राइट? सो हम गोल्डन इमेज पहले ही क्रिएट करके रख लेते हैं डिपार्टमेंटल वाइज। ओके, सो हम इस मशीन को ऐसा गोल्डन इमेज कॉन्फ़िगर करेंगे फॉर IT टीम, राइट? सो अभी सॉफ्टवेयर तो खैर कुछ खास है नहीं मेरे पास, तो हम लोग क्या करते हैं, एक बेसिक सा सॉफ्टवेयर उठा लेता हूँ कुछ अगर पड़ा होगा तो। क्या है इसमें, क्रोम उठा लेता हूँ सिंपली बिकॉज उसमें क्रोम होगा ही नहीं। सो दिस इज फॉर डेमोन्स्ट्रेशन ओनली, मैं क्रोम इसलिए यूज करता हूँ ताकि कोई एप्लीकेशन आपको विजिबल हो जाए, दैट्स इट, नथिंग एल्स। ओके, बट इन प्रोडक्शन ऑफिस 365 तो बाई डिफॉल्ट डालना ही होगा सभी यूजर्स के लिए। देन कोई पर्टिकुलर एप्लीकेशन लाइक मल्टीपल यूजर्स यूजिंग पावर BI या फिर कोई भी कॉर्पोरेट टूल होता है वो यूज कर सकते हैं।
Okay, so installation has been done. So just suppose for an example you can consider हमें जो भी सॉफ्टवेयर चाहिए थे वो हमने इंस्टॉल कर दी. ऑल्दो हमने गूगल क्रोम ही किया है क्योंकि हम टेस्ट लैब में काम कर रहे हैं. सो यू कैन कंसीडर कि हमें जो भी सॉफ्टवेयर चाहिए थे इस पर्टिकुलर टीम के लिए वो हमने सब इंस्टॉल कर दिए, राइट? सो अब हम क्या करेंगे, इस पे वीडियो एजेंट इंस्टॉल करेंगे. उसके लिए मैं न्यू इन्वाइट भेज रहा हूँ. वाई? बिकॉज 3 मिनट बचा है, ऑटोमेटिकली कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगा, विच इज नॉट गुड. सो आई एम टर्मिनेटिंग द कॉल एंड शेयरिंग न्यू इन्वाइट विद यू गाइस. ओके. इस